Hello students, take out your book and come to lesson number 11. Lesson number 11, the discontented fir tree. Okay, we are going to read lesson number 11, the discontented fir tree. Discontented means असंतुष्ट, ठीक है, जो कभी भी संतुष्ट नहीं होते हैं ना किसी बात से, उसे कहते हैं डिसकंटेंटेड। ठीक है, ऐसे फर ट्री की ये स्टोरी आज हम रीड करने जा रहे हैं। वैसे बेटा देखो, आप लोगों को बताती हूँ मैं डिसकंटेंटेड की मीनिंग क्या होती है। जैसे आपके पास पेंसिल्स होती है, आपके जो फ्रेंड है उनके पास दूसरे टाइप की पेंसिल्स होती है, किसी के पास बहुत अच्छी पेंसिल होती है, तो आपको लगता है मेरे पास क्यों नहीं है, मुझे ऐसी पेंसिल चाहिए थी, भगवान परी मुझे ऐसी पेंसिल दे दो। ऐसे आप लोग भी कहते होंगे पेंसिल्स है। फिर ड्रेसेस के लिए भी लगता है उसके पास कितना अच्छा ड्रेस है, ये ऐसा मेरे पास तो है नहीं, काश मेरे पास ऐसा होता। किसी के बाल अगर स्ट्रेट है तो उसे लगता है मेरे बाल करली क्यों नहीं है, जिसके करली है उसे लगता है मेरे स्ट्रेट क्यों नहीं है ना। तो ये हम डिसकंटेंटेड होते हैं, असंतुष्ट होते हैं। अपने पास जो होता है ना वो हमें अच्छा नहीं लगता, जो दूसरों के पास होता है वो हमें अच्छा लगता है, बस उसे कहते हैं डिसकंटेंटेड होना। ठीक है, तो चलिए हम लेसन स्टार्ट करते हैं। अ फर ट्री ग्रेव इन अ थिक फॉरेस्ट। एक फर का ट्री एक घने जंगल में था। ठीक है, इट हैड डार्क ग्रीन नीडल्स। ये देखो, ये है फर का ट्री, उसके जो लीव्स है ना वो नीडल शेप्ड होते हैं, बिल्कुल नीडल के जैसे होते हैं। ठीक है, इट्स ट्रंक वॉज थिक एंड स्ट्रेट। उसका जो स्टेम होता है वो भी थिक होता है और स्ट्रेट होता है बिल्कुल। द विंड sang a song when it moved through its branches. विंड भी बहुत अच्छे से आवाज करता था जब वो उसके ब्रांचेस से छू कर जाती थी। ठीक है, वन डे इट लुक्ड एट द लीव्स ऑफ द अदर ट्रीज। एक दिन वो दूसरे ट्रीज के लीव्स को देखता है। ये फर ट्री, ये जो आसपास उसके पेड़ है उनके लीव्स की ओर देखता है। दिस हैड डिफरेंट शेप्स। अब सबके डिफरेंट डिफरेंट शेप्स होते हैं, राउंड है, ओवल है, नैरो है एंड ब्रॉड है। कुछ के शेप्स नैरो है, ओवल है, राउंड है, ब्रॉड है, लेकिन वो अपने आप उसको वो शेप्स पसंद आते हैं, उसका खुद का शेप पसंद नहीं आता। The fir tree looked sadly at its needles and said, "My needles are not proper leaves." वो अपने नीडल शेप्ड लीव्स की ओर देखकर कहता है कि मेरे जो नीडल शेप्ड लीव्स है ये बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। They are stiff and sharp. वो बहुत स्टिफ है, हार्ड है और शार्प भी है। They are not like the leaves of the other trees. वो बिल्कुल भी बाकी ट्रीज के लीव्स जैसी नहीं है। I wish I had leaves of gold. मैं चाहता हूँ हे भगवान कि अगर मेरी लीव्स गोल्ड की होती तो। आई विश माई लीव्स शुड बी ऑफ गोल्ड। मैं चाहता हूँ कि मेरी लीव्स गोल्ड की बन जाए। और जैसा ही वो ऐसे सोचता है, वहां पे देखो क्या होता है। वुड फेरी हर्ड इट्स सैड वर्ड्स। एक बेचारी वुड फेरी, जंगल की जो फेरी होती है परी, वो उसके सैड वर्ड सुनती है। और परियां तो ऐसी होती है जिसके भी सैड वर्ड सुनेंगी वो उनकी विशेष कंप्लीट कर देती है, पूरी कर देती है, फुलफिल कर देती है। शी टच्ड इट्स बोज विथ हर मैजिक वैंड। वो फेरी क्या करती है, वो उस ट्री के ब्रांचेस को उसकी जादुई छड़ी से टच करती है। एंड द नेक्स्ट मॉर्निंग द नीडल्स ऑफ द फर ट्री हैड चेंज्ड इनटू शाइनिंग गोल्ड लीव्स। और दूसरे दिन सुबह उसकी जो ये नीडल शेप्ड लीव्स होती है वो देखो यहाँ गोल्ड लीव्स में टर्न हो जाती है, चेंज हो जाती है, शाइनिंग गोल्डन लीव्स बन जाती है। इट वॉज वेरी हैप्पी बट इट्स हैप्पीनेस डिड नॉट लास्ट लॉन्ग। वो बहुत खुश हो जाता है फर ट्री, लेकिन उसकी यह खुशी बहुत लंबे समय तक नहीं टिकती। बताइए क्यों नहीं टिकती होगी? करेक्ट, आप लोगों ने सही पहचाना। जैसे ही उसकी लीव्स गोल्ड की बन जाती है वहां चोरी करने वाले आ जाते होंगे, आ गया होगा। देखो कैसे। रॉबर केम एंड स्टार्टेड प्लकिंग ऑल द गोल्ड लीव्स फ्रॉम द फर ट्री। एक रॉबर आता है, एक चोर आता है, एक डाकू आता है और वो उसकी सारी गोल्ड लीव्स तोड़ने लग जाता है। द फर ट्री बेग्ड। बेचारा बेग करता है, उससे बहुत कहता है, अर्ज करता है, प्लीज डोंट टेक माई गोल्ड लीव्स। बहुत रोकर बिलक कर कहता है कि मेरी गोल्ड लीव्स ना तोड़ो। द रॉबर रिप्लाइड। लेकिन रॉबर क्या कहता है, आई विल सेल द लीव्स एंड बाय फूड फॉर माई फैमिली। मैं ये लीव्स को बेचूंगा और मैं मेरी फैमिली के लिए खाना लेकर जाऊंगा। देन ही रैन अवे विथ ऑल गोल्ड लीव्स। वो सारी गोल्ड लीव्स के साथ वहां से भाग जाता है। द फर ट्री स्टार्टेड वीपिंग। बेचारा फर ट्री रोने लग जाता है। इट लुक्ड अगली विदाउट द गोल्ड लीव्स। बेचारा बहुत
बदसूरत सा दिखता है गोल्ड लीव्स के बिना। इट सॉफ्ट, आई विश आई हैड स्पार्कलिंग ग्लास लीव्स। फिर वो कहता है सिसक सिसक कर कि आई विश कि मेरी ग्लास की लीव्स होती, स्पार्कलिंग लीव्स होती, शाइनिंग लीव्स होती, ताकि दे विल शाइन इन द सनलाइट, वो सनलाइट में शाइन करती। आई विल लुक लाइक अ ट्री ऑफ लाइट, मैं तो बिल्कुल ट्री ऑफ लाइट लगूंगा अगर मेरी ग्लास की लीव्स हो जाएंगी तो। द काइंड वुड फेरी हर्ड इट्स वर्ड, बेचारी जो फिर से जो काइंड वुड फेरी थी उसने फिर से उसके वर्ड्स सुने। शी टच द बोज ऑफ द फर ट्री वंस अगेन वंस मोर विथ हर मैजिक वैंड, एक बार फिर से वो अपने जादुई छड़ी से उसकी ब्रांचेस को टच करती है। द नेक्स्ट मॉर्निंग द फर ट्री वॉज कवर्ड विथ स्पार्कलिंग ग्लास लीव्स, अब वो फर ट्री दूसरे दिन सुबह फिर से जादू से स्पार्कलिंग ग्लास लीव्स की बन जाती है। The animals and birds of the forest looked at it with wonder, सारे एनिमल्स बर्ड्स उसकी तरफ बड़े आश्चर्य से देखते हैं कि वाह कितना सुंदर, ऐसा लगता होगा कि क्या है ये। Alas, its happiness did not last this time either, लेकिन अरे रे उसकी ये खुशी भी ज्यादा लंबे समय तक इस बार भी नहीं टिक पाई। देखो क्या हुआ। A stormy wind started blowing through the forest, एक बहुत ही तूफानी सी हवा जंगल में चलने लगी। It blew so hard that all the trees started shaking violently, वो इतनी जोर से बहने लगी कि सारे जो ट्रीज थे वो वायलेंटली हिलने लगे। Crash! All the sparkling glass leaves of the fir tree broke into small pieces. अब हवा चलने के कारण क्या हुआ कि जो ग्लासेस की लीव्स थी वो भी उसमें भी हवा चली और वो टूट गई। It was ugly and leafless again. बेचारा फर ट्री फिर से लिफलेस हो गया और बदसूरत दिखने लगा, क्योंकि उसकी सारी ग्लास लीव्स तूफान के कारण टूट चुकी थी, ब्रेक हो चुकी थी। It wept loudly. वो जोर जोर से रोने लगा। The cruel wind has broken all my leaves. ये cruel wind ने मेरे सारे leaves तोड़ दिए। What shall I do? मैं क्या करूं अब? I wish I had broad and smooth green leaves. मैं चाहता हूं कि काश मेरी जो leaves है वो broad, बड़ी और smooth हो, needle shaped ना हो। Then I will be contented and happy. फिर मैं संतुष्ट हो जाऊंगा और खुश भी हो जाऊंगा। The wood fairy heard its sobs again and granted its wish. बेचारी जो परी है वो उसके शब्द फिर से सुनती है और उसकी विश पूरी करती है। The next morning, the fir tree had broad and smooth green leaves. दूसरे दिन सुबह उस फर ट्रीज के स्मूथ और ब्रॉड ग्रीन लीव्स आ जाती है। It was full of joy. वो बहुत खुश था। What beautiful leaves I have. मेरी लीव्स कितनी सुंदर है। Robbers won't steal them. अब रॉबर्स उसको चोरी करके नहीं ले जाएगा। The cruel strong wind can't break them. अब जो strong wind है वो भी उसे तोड़ नहीं पाएगी। And now I will be happy forever. और अब मैं हमेशा के लिए खुश हो जाऊंगा, ऐसा उस फर ट्री को लगा। Suddenly there was a noise of bleating in the forest. और उतने में वहां ब्लीटिंग की जो शिप होती है ना, गोट्स और शिप जो आवाज करती है उसे ब्लीटिंग कहते हैं, वो आवाज सुनाई दी। 3 billy goats were wandering in the forest looking for something to eat. ये कुछ बिली गोट्स थी जो खाने के लिए इधर उधर जंगल में घूम रही थी। They saw the broad soft green leaves of fir tree. उन्होंने देखा ब्रॉड और सॉफ्ट ग्रीन लीव्स इस फर ट्री की। They ran to it. वो उनकी ओर दौड़ी and started eating its tasty leaves. और उसके टेस्टी लीव्स वो खाने लगी। देखो यहाँ पिक्चर में दिख रही है। आउच आउच बिली गोट्स प्लीज डोंट ईट माई लीव्स। बेचारे पेड़ को दर्द हो रहा था, फर ट्री को दर्द हो रहा था, वो आउच आउच किए जा रहा था, लेकिन कह रहा था कि मुझे मत खाओ प्लीज गोट्स, मुझे मत खाओ, लेकिन उन्होंने सुनना नहीं और वो उसे खाती रही। आई वॉन्ट एवरीवन टू एडमायर देम, क्राइड फर ट्री। The billy goats replied, We are very hungry. हम बहुत भूखे हैं। We will eat them all up. हम इन्हें पूरा खाएंगे। They ate up all the leaves of the fir tree. उन्होंने उस फर ट्री की सारी लीव्स खा ली। Then they walked away. और फिर वो वहां से चली गई। The fir tree wept again. फिर से फर ट्री रोने लगा। And it said to the wood fairy. और उस wood fairy से उसने फिर कहा, I don't want
एनी ग्रीन लीव्स, मुझे कोई ग्रीन लीव्स नहीं चाहिए। आई विल नेवर बी अनहैप्पी और डिसकंटेंटेड, अब मैं कभी भी अनहैप्पी और डिसकंटेंटेड नहीं हूंगा। आई डोंट वॉन्ट गोल्ड लीव्स, मुझे गोल्ड लीव्स भी नहीं चाहिए। ग्लास लीव्स और ब्रॉड और सॉफ्ट लीव्स, ना मुझे ग्लास लीव्स चाहिए ना ब्रॉड और सॉफ्ट लीव्स चाहिए। प्लीज गिव मी बैक माई ग्रीन नीडल्स, मुझे मेरी ग्रीन नीडल्स वापस कर दो। आई विल ऑलवेज बी हैप्पी एंड कंटेंटेड विथ माई ग्रीन नीडल्स, मैं हमेशा मेरी ग्रीन नीडल्स के साथ ही खुश रहूंगा। द वुड फेरी gave it back its sharp stiff needles, वुड फेरी ने भी उसकी शार्प स्टिफ नीडल्स उसे वापस कर दिए। The next morning the little fir tree stood happily in its green dress, फिर से दूसरे दिन सुबह वो फर ट्री अपने ग्रीन ड्रेस में वहां हंसता हुआ खुश खुश नजर आया। Okay beta, you enjoy this lesson. I think you enjoyed this lesson, na? Yeah, goodbye. See you in the next video.